Shubha Joshi, image consultant and behavioral trainer and founder of the Image Launchpad. And today I have with me Sahil Kumar, who's a YouTuber and he has an amazing channel named He Manda. And he helps people with styling and looking better. So welcome, Sahil. Thanks a lot, Shubha. It's an honor to be on your show. Thank you. Thanks for coming, Sahil. And today we're going to talk about college dressing. And for men in their 20s, that's right. So Sahil, anything that you want to say before we start off with today's video? It's a very interesting topic. बहुत से लोग इसके बारे में बात करना चाहते हैं. बहुत से लोग मुझे मेरे कमेंट्स बॉक्स में भी ये सारी कमेंट्स होते हैं कि इस टॉपिक पर एक वीडियो बनाओ, जो कि हम आज कर रहे हैं, बट ऑन योर चैनल. बट इट्स गोना बी नाइस. लेकिन मैंने एक चीज़ नोटिस की है, वो ये है कि इस जो एज ग्रुप की ऑडियंस होती है, दे थिंक कि अगर हम अपनी केयर नहीं करते, हम हम ये सब नहीं कर रहे. You should be taking care of yourself and also looking better is something that people appreciate. तो अच्छा तो दिखना ही चाहिए, whether it's a man or it's a woman. It's essential, it's necessary. It's necessary, that's right. Yeah. And people these days, they are changing their mindset. It's not that they are not. Yes. But they have to be more aware. And now that you are watching this channel and this video and we have Sahil with us today, we are definitely going to solve this problem. So men in their 20s, they don't need to worry much about looking. How can they look better? Because today we are going to solve all your problems. We have got your back. That's right. So today we are covering everything that you need to know before going to college. How should you be dressing up? That's right, Sahil? Yeah. So let's get started. So Sahil, let's first talk about shirts or perhaps what they should be wearing for their upper half. Upper halves. It's college, so you have to dress a little casual. उसके लिए you can add t-shirts in your wardrobe and some basic shirts. अब ये एक ऐसी चीज़ है जहाँ लोग ये गलती करते थे, choose a specific outfit. आपको कभी भी एक particular outfit अपने दिमाग में रख के shopping पर नहीं जाना है. आपको अपना पूरा wardrobe build करना है. You have to start from basics. Every basic piece you should have and then you should gradually move on. Correct. So having classics. आपके लिए क्लासिक्स लेना बहुत ज़रूरी है. सो वेन एवर यू आर बिल्डिंग योर वार्डरोब, हैविंग अ टी शर्ट, अ पोलो एंड अ शर्ट, इट्स इम्पॉर्टेंट. आई हैव सीन मेनी पीपल कि उनके पास अभी एक क्लासिक वाइट शर्ट भी नहीं होगी वार्डरोब में. दैट्स राइट. एंड क्लासिक वाइट शर्ट, आई वुड अग्री, इट्स अ मस्ट. तो वाइट शर्ट तो होनी चाहिए. यू नेवर नो कि आज आपका प्रेजेंटेशन है और आपके पास एक भी फॉर्मल शर्ट. कॉलेज में यही होता है कि लोग एक दूसरे से मांग के काम चलाते हैं. दैट्स नॉट समथिंग यू शुड डू. अगर मैं कुछ बेसिक पीसेस के नाम लूँ तो आपके पास, अगर टी शर्ट की बात करूँ, यू शुड हैव अ नेवी टी शर्ट, यू शुड हैव अ वाइट टी शर्ट, यू शुड हैव अ ब्लैक बेसिक टी शर्ट. You can also have a grey t-shirt. These four are basics जिससे आपको start करना चाहिए. At least having white, grey and black is a must. Is a must. And especially if you are a t-shirt person, you can go in for these colors. Don't play with logos. Don't play with stupid designs. कुछ loud लिखा हुआ नहीं होना चाहिए. Striped t-shirt ले सकते हो. Like horizontal stripes, वो बहुत मतलब अच्छी लगती है. With polo, it looks amazing. It looks nice. अर्थी टोन्स जो होते हैं लाइक ऑलिव, मस्टर्ड, ये होने चाहिए. लेकिन बेसिक, अगेन मैं कहूँगा बेसिक रखो, बिकॉज यू गोना गेट द मोस्ट वर्सिटिलिटी आउट ऑफ देम. करेक्ट. सो न्यूट्रल, स्टिक टू न्यूट्रल कलर्स बिकॉज दैट्स गोइंग टू बिल्ड योर वार्डरोब. तो बहुत ज़्यादा खर्चा करने की जरूरत नहीं है. एंड आई थिंक स्टूडेंट्स को वैसे भी ये रहता है कि बहुत ज़्यादा खर्चा नहीं करना होता है. सो जो भी आपको लेना है वो आपको क्लासिक्स के अराउंड ही लेना है या न्यूट्रल कलर्स के अराउंड. सिंपल एक टी शर्ट मैक्सिमम 500 रुपए की आ जाए. सो साहिल, आई थिंक वी शुड ऑल्सो टॉक अबाउट शर्ट्स बिकॉज दो आई डिड से दैट एक तो ऐसी होनी चाहिए लाइक वाइट शर्ट होनी चाहिए, बट आई थिंक देयर इज मोर. राइट. आई वुड लाइक टू हैव योर ओपिनियन. व्हाट डू यू थिंक, व्हाट काइंड ऑफ शर्ट्स शुड मेन वेयर? मैंने इस एज ग्रुप में, खासकर जो 20s वाली है, ये मैंने लोगों को देखा है कि वो शर्ट्स को बहुत अवॉइड करते हैं. आई डोंट नो व्हाई. आई नो शर्ट्स आर फॉर्मल, लेकिन कैजुअल शर्ट्स भी आती है जो आपके पास होनी चाहिए. फॉर एग्जांपल, अ डेनिम शर्ट व्हिच लुक्स वेरी नाइस, व्हिच लुक्स वेरी मैनली,
और बहुत से लोगों को वो भी नहीं होती. ऑल्सो एक आपके पास अगर ब्लैक कैजुअल शर्ट है, इट्स अ वेरी नाइस पीस. ब्लू शर्ट होनी चाहिए आपके पास, एक बटन डाउन विच लुक्स वेरी गुड. अगेन जैसे हम पहले बात कर रहे थे वाइट शर्ट विच इज़ अ मस्ट, वो आपके पास होनी चाहिए. अगर आपके पास ये चार चीज़ें हैं देन योर आपका आधे से ज़्यादा वार्डरोब कवर्ड है. यू कैन पेयर इट विथ एनी थिंग. आप अपने वार्डरोब से कुछ भी निकालो, किसी भी चीज़ के साथ पेयर करो, यू आर गुड टू गो. राइट. एंड इफ यू वॉन्ट टू गो टू अनदर लेवल, अगर आप एक और लाइक नेक्स्ट लेवल पे जाना चाहते हैं क्योंकि आप अपना वार्डरोब बिल्ड कर रहे हैं अराउंड दीज बेसिक्स, यू वॉन्ट टू गो फॉर पैटर्न एंड प्रिंट्स, देन यू कैन ऑल्सो हैव चेक्स, लाइक स्मॉल चेक्स. बिकॉज अगेन मैं कहूंगा कि बेसिक से स्टार्ट करो. एब्सोल्युटली. एंड देन मूव ऑन टू समथिंग एल्स. क्योंकि पहले कोई भी हो किसी भी चीज़ का, जैसे बोलते हैं नींव रखना जरूरी होता है, बेस इज इंपॉर्टेंट. बेस इज इंपॉर्टेंट. So we, you should, any person should start with basics and then step up. अभी आपको लग रहा होगा कि मैंने इतने सारे options दे दिए और आपके पास सारे होने चाहिए. No, it is not needed. इतने सारे कपड़ों की ज़रूरत भी नहीं होती क्योंकि वार्डरोब एक रात में बिल्ड नहीं होता. यू बिल्ड इट स्लोली, धीरे धीरे एकदम. तो अगर आपके जितने भी मैंने चीज़ों का नाम लिया उनमें से अगर आपके पास चार पाँच भी है, दैट इज़ इनफ. आप उनको यूज़ कर सकते हो पूरे वीक बदल बदल के, एंड यू विल लुक स्टाइलिश without any effort, to be honest. And you are wearing an awesome shirt. Do you want to mention where you got it from? Actually, this is for one of my friends. He has started his own brand, which is called Crucials. Okay. I really loved it, so I ordered it from. By the way, this is a custom made shirt. So this is made for my body. That's wonderful because fit is really important, and fit that's the next important. Point that yeah. I would like to take up. Because sometimes men ignore, they either wear very loose clothes or they'll wear something very tight. तो दोनों ही केस में आपके ऊपर वो चीज़ अच्छी नहीं लगती. तो आपको ऐसा नहीं दिखाना है लोगों को कि या तो आपने किसी से मांग के पहना है सो या फिर आपके कपड़े छोटे हो गए. सो ऑफ कोर्स दोनों केस में आपको ये चीज़ नहीं दिखानी है. नहीं, बिल्कुल नहीं. So fit is important. So like I said, custom made this is. If you want to go for something budget friendly, अगर आपको बहुत ज़्यादा branded clothes नहीं लेने हैं because it's very expensive, then you can go to your nearest tailor or you can contact Sahil. Maybe he can help you out with this. If I live so, near you. Right. और अगर आप tailor पर नहीं भी जा रहे, मैं इंडिया में अगर ऑल्टरेशन का मैं चार्ज बताऊँ, इट इज़ वेरी चीप एज कम्पेयर टू फॉरेन. अगर आप रेडीमेड भी कपड़े लेके आ रहे हो, आपको शायद 50 या 100 रुपये और खर्च करने पड़ेंगे, लेकिन वो टेलर आपके उस कपड़े को आपके बॉडी के हिसाब से. नाउ द नेक्स्ट थिंग इज पैंट्स फॉर योर लोअर हाफ. तो फिट की हमने बात कर ली, हमें पता है कि अगर आप कस्टम मेड या टेलर मेड अगर इसको करवा रहे हैं तो पैंट्स की या ट्राउजर्स की या जीन्स की भी फिटिंग आपकी पॉसिबल है. ऑफकोर्स जीन्स तो आप बाहर से ले लोगे, टेलर से नहीं करवाओगे. बट येस फॉर अदर थिंग्स लाइक योर ट्राउजर्स एंड स्टफ यू कैन गो टू अ टेलर. हाउ अबाउट जीन्स, वॉट इज योर ओपिनियन, वॉट काइंड ऑफ जीन्स? बिकॉज पीपल वेयर अ लॉट ऑफ डिस्ट्रेस्ड जीन्स. डिस्ट्रेस्ड जीन्स, रिप्ड जीन्स, वो अलग है. मैंने एक चीज नोटिस की है कि इस एज के ग्रुप सिर्फ जीन्स पहनते हैं. दैट इज नॉट, मतलब ऐसा क्यों? इतने सारे ऑप्शंस हैं. लाइक यू हैव कलरफुल चीनोस, यू हैव फॉर्मल पैंट्स, यू हैव आई गेस जॉगर्स भी आने लगे हैं. करेक्ट. और आप एक ग्रेजुअली, बिकॉज यू आर इन योर 20s एंड ग्रेजुअली यू आर मूविंग टुवर्ड्स बीइंग अ बिट फॉर्मल, क्योंकि आप कोई जॉब करेंगे और यू बिकम एन एंटरप्रेन्योर, सो यू आर एंटरिंग इनटू अ फॉर्मल अरेना. तो उसके लिए आपको थोड़ा सा अपने को प्रिपेयर रखने की जरूरत है. सो व्हाई नॉट इन्वेस्ट इन चीनोज? एंड इट शुड नॉट बी लाइक आप पूरी जिंदगी कैजुअल्स अपनी डेनिम्स पहनते हुए हैं, नेक्स्ट डे आपका इंटरव्यू है और आपको आज पहली बार फॉर्मल्स पहनना है, यू विल एंड अप मेकिंग अ लॉट ऑफ मिस्टेक्स. आपको शुरुआत से ही धीरे धीरे चीजें ग्रेजुअली चेंज करते रहना चाहिए. एंड अगेन आई गो बैक टू व्हाट साहिल सेड कि वार्डरोब में आपके, आप जो बिल्ड कर रहे हैं अपना वार्डरोब, उसमें सब कुछ होना चाहिए. तो सब कुछ थोड़ा थोड़ा कौन सी होती है वो थाल? वेज थाली. थोड़ा थोड़ा सब होना चाहिए. राइट.
सो उस तरह से थोड़ा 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 होना चाहिए. प्लेन सॉलिड आई थिंक इज द बेस्ट व्हेन इट कम्स टू व्हेन इट कम्स टू फॉर्मल्स स्पेशली. एब्सोल्युटली ट्राउजर्स एंड चिनोस. सो यू कैन गो फॉर कलर्स लाइक ब्लैक, नेवी ब्लू एंड यू शुड स्टार्ट फ्रॉम बेसिक्स. You should start from basics. Absolutely. And neutral colors, I think olive and brown is also a good choice. Brown and olive, you can go for chinos. You can also go for grey, which I am wearing right now. Black या navy में से एक option रख सकते हो. दोनों में ये नहीं कहूँगा कि दोनों ले लो. You can choose a black or you can go for a navy. इन दोनों में से आप एक रख सकते हो. And one you should have is olive. तीन chinos के मैं नाम दोबारा लेना चाहूँगा. एक olive, एक grey और एक या फिर black या navy. ये तीन में से आपके पास एटलीस्ट दो ऑप्शन तो होने ही चाहिए. राइट. अगर तीन ले सकते हो इट्स गुड. एंड इफ यू हैव गॉट अ ब्लैक और अ नेवी ब्लू चिनोज देन परहैप्स यू कैन बाय अ ब्लू. अगर दोनों में से एक कोई ले लिया, अगर ब्लैक चिनोज ले लिए हैं तो यू कैन बाय अ नेवी ब्लू जीन्स. या यू कैन गो फॉर दैट. दैट व्हाट शुड बी, आपके पास एक बेसिक रॉ डेनिम होनी चाहिए व्हिच इज नेवी ब्लू और इट्स गोइंग टू बी वेरी डार्क ब्लू. या फिर आपके पास एक ब्लैक डेनिम होनी चाहिए. पहले ये दोनों चीज़ें रखो, उसके बाद यू कैन मूव ऑन टू समथिंग एल्स. मैं ये नहीं कहूँगा कि रिप जीन्स बुरी लगती है, क्योंकि अगर एक कट हो इट शुड नॉट बी वेरी लाइक हर जगह से फटी हुई हो, एक जगह दैट इज एनफ. अगर आप काइंड ऑफ स्ट्रीट स्टाइल आपको पसंद है आप वो कर सकते हो. बट डिपेंड्स ऑन योर पर्सनालिटी. थाई से फटी हुई है, नीज से फटी हुई है, हर जगह से फटी हुई है, कोई पॉइंट नहीं है उस डेनिम का. इट लुक्स वेरी बैड. सो लेट्स मूव ऑन टू द नेक्स्ट पॉइंट व्हिच इज एक्सेसरीज. एक्सेसरीज ओके. अब लड़कों पे क्या है, एक्सेसरीज के बहुत लिमिटेड ऑप्शन होते हैं विच इज अ वॉच. दूसरी चीज़ अगर आपको कोई ऐड करनी है यू कैन ऐड अ ब्रेसलेट. अभी काफ़ी अच्छे अच्छे ब्रेसलेट्स आने लगे. अभी बहुत सारे ऑप्शंस भी, यू हैव लेदर ब्रेसलेट्स, यू हैव बीडेड ब्रेसलेट्स. लेकिन इनमें एक जो है मस्ट होना चाहिए, दैट इज़ अ नाइस वॉच. इट कैन बी यूज इन योर फॉर्मल ओकेजन विद योर कैजुअल आउटफिट्स एज वेल. करेक्ट. एंड आई पर्सनली लाइक अ वॉच विद अ लेदर स्ट्रैप. अगर कंपेयर किया जाए एक चेन वाला जो होता है वो मेटल वाला और एक लेदर, तो मैं लेदर की तरफ ज़्यादा शिफ्ट होऊंगा. लेदर में यू हैव ऑप्शंस, कलर्स मिलते हैं आपको ब्राउन, टैन, ब्लैक और वो ज़्यादा बेटर लगता है. इट फिट्स स्नगली ऑन योर आर्म्स. Correct. I have thin wrist, उसके हिसाब से मुझे लेदर ही ठीक लगता है. Right. And otherwise also it gives you a smart look. And there are watches like Daniel Wellington and there's Fossil. These two watches, if you buy either of the two, then you can also change the band. Yeah. Also there's another brand which is called Timex, which I'm wearing right now. इसमें भी आपको ये feature मिल जाएगा कि आप अपने straps change कर सकते हो. Another thing. Correct. College वाले लोग बहुत पैसे बचाने की कोशिश करते हैं, तो मैं ये भी suggest करूँगा don't try saving on your watch, because this is something जो मैंने शायद 3 साल पहले ली थी और अभी भी मेरे पास है, just because मैंने इसमें पैसे खर्च किए थे. So don't try saving money on this. Right. It's an investment. थोड़ा सा ऊपर जाके खर्चा कर सकते हैं. Yeah. Let's also talk about other accessories because watch is a must that they know now. And bracelet, if your style allows and your personality allows you to wear, if you can pull it off, you can also wear a bracelet. But what about bags? Because sometimes I have seen students just carrying their books in their hands. So bag bhi zaruri hai. Bag kis type ka hona chahiye? What do you think? Jisko main suggest karunga wo hoga, you should go for a leather backpack. Go for a minimal design. Go for something black or brown. मतलब आपको एकदम क्राउड से अलग कर देगा. एंड इट इज समथिंग जो आपको हर दिन कैरी करना होगा. तो वहाँ पर एक पैसा इन्वेस्ट करो अच्छे बैग में. लेदर प्रोडक्ट्स आर एक्सपेंसिव, इसलिए मैंने कहा यू शुड इन्वेस्ट, क्योंकि वो एक ऐसी चीज़ होगी जो आपका कॉलेज कितना होता है 365 days a year, आप लेके जाओगे उसको हर दिन, तो आपका सारा पैसा वसूल हो जा रहा है. Instead of changing your 2-3 bags in 1 year, go for one. So that's the thing. If you invest in one, then you will be able to use it more. To be honest, अगर मैं बताऊँ 2000 के अंदर अंदर बैग आ जाना है. अगर आप कोई लोकल मार्केट से भी लोगे लेदर का, 2000 के अंदर अंदर आ जाना है. Correct. Do you want to suggest a market to them? I personally purchased mine from Sarojini Nagar. It costed me 900 rupees to be honest. Oh, that's nice. It was very cheap. तो मैंने छोड़ा भी नहीं. Correct. सस्ते में मिल रहा है ले लो. Correct. So I think all you guys who go to college, you can buy this because it's absolutely in your budget. It's a bit mature.
Right. Mature bag. Mature bag. there's this bag that I have seen in the market where there is a string along with it, and you can, it's removable, you can remove it as well, you can make it a backpack, or you can make you can it, carry like it a like this. Briefcase as well. They are a little bit expensive. If you're ready to invest in a bag, you can go for that. Alright Sahil, so the next point is shoes. Shoes. मैंने ये कहीं पढ़ा है कि लोग सबसे पहले शूज नोटिस करते हैं, विच इज काइंड ऑफ ट्रू, क्योंकि मैंने ये चीज अपने ऊपर भी देखी है. ओ, नीचे से ऊपर नीचे से लोग असेस करते हैं. जो मोमेंट होता है, अगर आपको नीचे कुछ अच्छा दिख गया तो आपकी नज़र ऊपर चली जाएगी, लेकिन अगर नीचे कुछ बुरा दिख गया तो वो नीचे ही रहती है फिर. सो दैट्स वाई इट्स इंपॉर्टेंट यू शुड वेयर नाइस शूज. कॉलेज जाने वालों को, कॉलेज जाने वाले जो होते हैं उनके लिए मैं एक शूज़ जो सजेस्ट करूँगा वो है वाइट स्नीकर्स. मैंने अपनी बहुत सारी वीडियोस में बताया कि वाई यू शुड हैव अ वाइट स्नीकर, बिकॉज इट्स द मोस्ट वर्सेटाइल ऑप्शन यू कैन हैव. आप इसको ड्रेस अप कर सकते हो, आप इसको ड्रेस डाउन कर सकते हो, एंड इट लुक्स गुड बोथ मेन एंड वुमेन. या मतलब लड़की में भी अच्छी लगती है वाइट स्नीकर्स. वाइट स्नीकर्स तो ऐसी चीज है जो कि मस्ट है, वो तो होना ही चाहिए वार्डरोब में. वाइट स्नीकर इज अ मस्ट. उसके बाद आप कोई और कलर ऐड कर सकते हो, लेकिन अगर शुरुआत कर रहे हो आपके पास वाइट स्नीकर नहीं है, गो मार्केट जाओ खरीदो. मेरे हिसाब से हर एक प्राइस रेंज में वाइट स्नीकर्स मिलते हैं. बट देन डोंट गो फॉर स्पोर्ट्स शूज, बिकॉज समटाइम्स पीपल कंफ्यूज विद वाइट स्नीकर्स एंड स्पोर्ट्स शूज. स्पोर्ट्स शूज नहीं पहने. स्पोर्ट्स शूज मैंने अभी पहने हुए वाइट स्नीकर्स. इफ आई कुड शो यू, मैं जरूर दिखाता हूं. बट वी डोंट वांट टू शो शूज टू द ऑडियंस. स्पोर्ट्स शूज तो नहीं होने चाहिए. आई मीन ले सकते हैं आप, अगर आपको, अगर आप जिम जाते हैं या आप एक्सरसाइज करते हैं, देन यू शुड बी वेयरिंग. बट देन सी दैट दैट प्लेस इज डिफरेंट, वो सेटिंग डिफरेंट है. ओकेशन, यस, यू कौन सी जगह आप जा रहे हो, कौन से ओकेशन में जा रहे हो. राइट, तो आप अगर नहीं जा रहे हैं जिम, तो आप अपने कॉलेज टू पहन के जा रहे हैं उसको. सिंपल, इट डजंट मेक सेंस. दैट इज नॉट द राइट प्लेस टू वेयर दैट, बिकॉज आप अपने कैजुअल, आप कहीं घूम रहे हो या फिर आपकी डेली रैंप्स जो होती है वहाँ के लिए स्नीकर्स रखो, नॉट फॉर योर जिम. कॉलेज के लिए आप अपने स्पोर्ट्स शूज मत रखो, दैट इज फॉर फिजिकल एक्टिविटीज. सो यू मस्ट नो वेयर यू हैव टू वेयर व्हाट. तो ये तो थे टिप्स जो कि कॉलेज ड्रेसिंग को लेके थे फॉर मेन इन देयर 20s. लेकिन ऐसे कई सारे क्वेश्चंस हैं जो कि हर एज ग्रुप से रिसीव हमने किए हैं. बहुत कॉमन क्वेश्चन, जैसे कि हाउ शुड डार्क स्किन पीपल ड्रेस अप, हाउ शुड बिग गाइस ड्रेस अप, हाउ शुड स्किनी गाइस ड्रेस अप. करेक्ट, या तो उसके लिए आपको साहिल के चैनल पर जाना है, जिसका कि नीचे लिंक दिया हुआ है. एंड वी आर गोना मेक अ पार्ट 2 जहां पे हम ये सारे क्वेश्चंस के आंसर्स करेंगे. एब्सोल्युटली, सो दैट्स गोइंग टू बी पार्ट 2 ऑफ दिस वीडियो. दिस इज पार्ट 1. फाउंड इट हेल्पफुल, यू ड्रॉप योर लाइक. आल्सो मेक श्योर यू सब्सक्राइब शुभा जोशी एंड हिट द बेल आइकन फॉर फ्यूचर अपडेट्स. वी आर गोना मीट यू देयर, एंड वी आर गोना मीट यू देयर. दैट्स राइट, अबव इंडेक्स कार्ड. The next point is about shoes. दुबारा. All right, Sahil. So the next. दुबारा. परेशान कर रहे हो क्या तुम मुझे? गड़बड़ कहाँ? I was not focused. अच्छा, ready. Okay. Please stop it because. That is fine. चिड़िया बोल रही है. अब उनको चुप नहीं कर सकते हम. You were talking about sports shoes. Something which you have to carry 365 days a year. 365 days a year. ठीक था. छुट्टी भी दे दो यार कभी स्टूडेंट्स को, कैसे प्रोफेसर हो तुम. आई वेयर यू वांट टू गेट इन टू मास्क तो वैक्सीन के क्वेश्चंस जो हां, व्हाई आई एम सेइंग कॉशंस कॉशंस सीरियसली फिट दिस बिकॉज़ द पार्ट 2 सुबह सीरियसली समथिंग ओके आई एम गोइंग.